हेलो एवरीवन। आज हम लोग बिजनेस स्टडी का पहला चैप्टर क्लास 12 का स्टार्ट करेंगे, नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट। ठीक है, अभी देखिए इसमें सबसे पहले ये है, हम लोग ये सोचते हैं जी कि आज का डेट में इतना सारा बिजनेस सब है, बड़ा बिजनेस सब है, वो बहुत पहले स्टार्ट हुआ था, आज का डेट में बहुत ही ज्यादा बहुत बड़ा बन गया है, बहुत बिग लार्ज फॉर्म हो गया है। तो क्या वो ऐसे ही हो गया है, बाई चांस हो गया है, बस तुक्का लगाया बिजनेस स्टार्ट किया और हो गया? नहीं, ऐसा नहीं है। उन लोग एक परफेक्ट डिलिबरेटली कोई एक प्रोसेस फॉलो करते हैं, जिसकी वजह से वो धीरे धीरे ग्रेजुअली स्लोली एंड ग्रेजुअली वो क्या हो रहा है, ग्रो अप होते जा रहे हैं। ठीक है, उस प्रोसेस को बोलते हैं मैनेजमेंट। मैनेजमेंट होता क्या है, मैनेजमेंट किस चीज का बोलते हैं, मैनेजमेंट कहाँ अप्लाई होता है, ये चीज माइंड में अब आएगा। मैनेजमेंट बड़ा से बड़ा फॉर्म में या छोटा से छोटा फॉर्म, वो सब में मैनेजमेंट यूज होता है। ठीक है, मैनेजमेंट प्रॉफिट एंड नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन दोनों में ही यूज होता है। प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन तो समझ में आता है जी कि हाँ, जहां पे प्रॉफिट अर्न किया जाता है उस जगह मैनेजमेंट को यूज किया जाता है। नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन जैसे स्कूल्स, कॉलेज, हॉस्पिटल्स, उसको भी चलाने के लिए क्या चाहिए, मैनेजमेंट चाहिए, ताकि वो परफेक्टली कोऑर्डिनेशन बना के चल सके। ठीक है, उसके बाद अब ये आ गया कि बड़ा मैन्युफैक्चरिंग फर्म, छोटा मैन्युफैक्चरिंग फर्म, सब में हो जाएगा, उसमें भी होगा। तो सर्विस सेक्टर, यस सर्विस सेक्टर, जैसे बैंकिंग है, वो भी तो सर्विस सेक्टर है ना। जो लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है वो भी सर्विस सेक्टर है, वो सामान नहीं बेचती है, वो आपको सर्विस प्रोवाइड करती है और उसके बदले में अपना पैसा अर्न करती है ना। तो उसमें भी मैनेजमेंट का बहुत बड़ा रोल प्ले होता है। तो अब ये माइंड में आएगा कि हाँ ठीक है, इतना ये हो गया, तो मैनेजमेंट है क्या? मैनेजमेंट एक प्रोसेस है। मैनेजमेंट क्या है? एक प्रोसेस, जो अपना काम किसी और से करवाना। अब ये आएगा कि मैनेजमेंट अपना काम किसी और से करवा रहा है, कैसे? वो तो मैनेजर्स खुद अपना काम कर रहे हैं। यस, बराबर। अब कोई भी मैनेजमेंट में जाओगे तो उसमें क्या आएगा कि मैनेजर्स काम तो कर रहा है, नो डाउट, लेकिन अपना बहुत सारा काम वो अपना क्या कर रहा है, सब अपना स्टाफ में, सब जितना भी स्टाफ है वो सब में बांट दे रहा है। दैट इज ऑल अबाउट क्या वो कर रहा है, अपना काम को किसी और से करवा रहा है। ठीक है, आप कहीं पे भी देखो, बड़ा फॉर्म जो होता है, ओनर जो होता है, वो क्या ओनर खुद ही अकेला सब काम कर रहा है? नहीं ना, उसका स्टाफ बहुत सारा है ना, वो सब काम कर रहे हैं। तो वो क्या हो रहा है, मैनेजमेंट इज अ प्रोसेस। मैनेजमेंट क्या है? एक प्रोसेस है ऑफ गेटिंग थिंग्स डन थ्रू अदर्स, किसी और से काम करवाना फॉर अचीविंग देयर गोल्स। मैनेजर्स अपना गोल अचीव करने के लिए, या ओनर या बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो भी हो गया, वो अपना गोल अचीव करने के लिए अपना काम किसी और से करवा रहे हैं। ठीक है, इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली। अब ये दिमाग में आएगा कि ये इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली ये क्या हो गया? इतना तक तो समझ में आया ना कि मैनेजमेंट क्या है, किसी और से काम करवा रहा है, ठीक है, और अपना गोल अचीव करने के लिए। ये इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली क्या है भैया, ये देख लो, इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली ही बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। काम आपका कोई भी काम अगर करने के लिए बोल दिया जाए, तो वो काम करने के लिए है, तो 4 साल 5 साल 10 साल लगा देंगे तो होगा? नहीं ना होगा। वो आपको एक निर्धारित समय होगा, परफेक्ट एक समय होगा, उसमें करना है। जैसे आपका सिलेबस 1 साल के अंदर में खत्म हो जाना चाहिए ना, एग्जाम हो जाना चाहिए, ऐसा हो जाता है ना। कि अगर 4 साल 5 साल ले जाएंगे तो होगा? नहीं होगा ना। तो वही चीज उसको बोलते हैं इफेक्टिवली मतलब कि टाइम को लेके, कंप्लीशन ऑफ टास्क ऑन टाइम, वट एवर में बी द कोस्ट। मतलब कि कंप्लीशन ऑफ टास्क मतलब टाइम पे टास्क को खत्म होना है, पैसा चाहे जितना भी लगे। जैसे फिल्म में बोलते हैं ना, इस काम कर दो चाहे पैसा कितना भी लगे, ठीक है, लेकिन वो काम समय पे होना चाहिए। वही है ये इफेक्टिवली, मतलब काम समय पे खत्म होना है, पैसा चाहे कितना भी लगे। वो मैनेजमेंट अपना देखता है। ठीक है, फिर उसके बाद आता है एफिशिएंटली होता है कोस्ट को लेके, मतलब कि जो भी कंप्लीशन ऑफ टास्क तो होगा, मतलब टास्क को कंप्लीट करना है, लेकिन वो पैसा को देखेगा कि प्रॉपर यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज हो रहा है कि नहीं, प्रॉपर यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्स को अच्छा से यूज कर रहा है कि नहीं, विथ मिनिमम कॉस्ट। जैसे कोई एक यूनिट है, वो यूनिट को 100 रुपीज में बनाना है, तो ऐसा नहीं कि 100 है तो 120 150 लगा दे। वो चीज क्या करना है, 100 या तो 100 या फिर उससे कम में रखना है, उसको बोलते हैं एफिशिएंटली। तो मैनेजर्स का काम होता है कि अपना गोल अचीव करना किसी और का थ्रू, किसी और से काम करवा के, ठीक है, लेकिन समय पे और कम कॉस्ट में। इतना तक समझ में आया? ठीक है, ओके। मैनेजमेंट का हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक है कैरेक्टरिस्टिक और फीचर्स ऑफ मैनेजमेंट। कैरेक्टरिस्टिक और फीचर्स ऑफ मैनेजमेंट का 7 पॉइंट्स है।
ये 7 पॉइंट्स क्या है? सबसे पहला जो पॉइंट्स है, मैनेजमेंट इज गोल ओरिएंटेड। मैनेजमेंट इज गोल ओरिएंटेड मतलब होता क्या है? मैनेजमेंट हमेशा फोकस होता है अपना गोल को अचीव करने के लिए। मैनेजमेंट हमेशा क्या चीज के लिए फोकस होता है? अपना गोल को अचीव करने के लिए। कि मतलब वो इस तरीके से अपना मैनेजर्स जो काम करते हैं ना, तो इस तरीके से काम करते हैं, और या अपना इंडिविजुअल्स मतलब जितना भी स्टाफ है उन लोगों को इस तरीके से काम देते हैं ताकि उन लोग का पूरा गोल को मतलब पूरा वर्क को मिला के ऑर्गेनाइजेशन का गोल को अचीव किया जा सके। इसीलिए बोला जाता है मैनेजमेंट इज गोल ओरिएंटेड प्रोसेस, यानी कि फोकस रहता है क्या चीज के लिए? एंड रिजल्ट, मतलब आखिरी में उसको अचीव क्या करना है, उसके लिए वो चीज होता है। मैनेजमेंट इज अ गोल ओरिएंटेड प्रोसेस। फिर उसके बाद नेक्स्ट आता है मैनेजमेंट इज परवेसिव। मैनेजमेंट इज परवेसिव क्या होता है? परवेसिव मतलब ये चीज होता है कि अप्लाइड एवरीवेयर। मैनेजमेंट ऐसा नहीं है कि सिर्फ प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन में होता है। मैनेजमेंट कहां होता है? नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन में भी होता है। नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन जैसे स्कूल, कॉलेज, हॉस्पिटल्स, ये सब चीज में भी अप्लाई किया जाता है मैनेजमेंट को। ठीक है, मैनेजमेंट एवरी लेवल ऑफ मैनेजमेंट में उसको अप्लाई किया जाता है। जैसे कि टॉप लेवल मैनेजमेंट, मिडिल लेवल मैनेजमेंट, लोअर लेवल मैनेजमेंट, बड़ा से बड़ा फॉर्म में यूज किया जा सकता है, छोटा से छोटा फॉर्म में भी यूज किया जाता है। क्या? दैट इज द मैनेजमेंट। इस मैनेजमेंट को यूज किया जा सकता है, इसीलिए मैनेजमेंट को क्या बोला जाता है? मैनेजमेंट इज परवेसिव। उसके बाद मैनेजमेंट क्या है? मल्टी डायमेंशनल। मल्टी डायमेंशनल मतलब कि मैनेजमेंट कोई एक काम के लिए नहीं है। मैनेजमेंट में बहुत सारा काम होता है, उसमें से 3 काम जो है, मेनली जो 3 काम होता है उसको ये चीज है मैनेजमेंट ऑफ वर्क, मैनेजमेंट ऑफ पीपल, मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशन। सबसे पहले आता है मैनेजमेंट ऑफ वर्क। मैनेजमेंट ऑफ वर्क, उसमें ये देखा जाता है ना कि मैनेजमेंट जो है वो किस चीज का काम कर रहा है, किस चीज के लिए है। यानी कि वो बिजनेस काम कर रहा है, तो बिजनेस जैसे सेटअप हुआ है तो कुछ गोल को अचीव करने के लिए हुआ है, कुछ मकसद है, उसका ऑब्जेक्टिव है। तो क्या है? जैसे स्कूल्स खोला है तो स्कूल का मेन मोटिव क्या होता है? मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है? प्रोवाइडिंग द एजुकेशन। हॉस्पिटल्स का मेन मोटिव क्या है? प्रोवाइडिंग द ट्रीटमेंट टू द पीपल। अगर कोई मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज खोला है तो उसका मेन मोटिव क्या है? कि प्रोड्यूसिंग द गुड्स। या सर्विस सेक्टर होगा तो प्रोवाइडिंग द सर्विस। ठीक है, तो उस तरीके से ये हो गया मैनेजमेंट ऑफ वर्क, यानी कि नेचर ऑफ बिजनेस। मतलब बिजनेस नेचर, बिजनेस का नेचर क्या है, किस तरह का वर्क क्या करना है। ठीक है, नेक्स्ट वन आता है मैनेजमेंट ऑफ पीपल। मैनेजमेंट ऑफ पीपल बोलने से हो गया ह्यूमन रिसोर्स। पीपल का मतलब यहां पे है ह्यूमन रिसोर्सेस। और कोई भी एक बिजनेस फॉर्म का सबसे बड़ा एसेट कुछ होता है ना, तो सबसे बड़ा एसेट जो होता है ना वो पीपल ही होते हैं, यानी कि ह्यूमन रिसोर्सेस। क्योंकि ह्यूमन रिसोर्स ही क्या कर रहे हैं? उस कंपनी का या उस ऑर्गेनाइजेशन का काम पूरा कंप्लीट कर रहे हैं। अकम्प्लिशिंग द टास्क कौन कर रहा है? ह्यूमन रिसोर्सेस ही तो कर रहा है। अगर ह्यूमन ही ना हो तो कोई मशीन कैसे करेगा? मशीन को चलाने वाला कौन है? ह्यूमन ही तो है ना। तो ह्यूमन ही सबसे बड़ा रोल प्ले करता है, इसीलिए बोला जाता है ह्यूमन रिसोर्सेस आर द मेन एसेट्स ऑफ द एनी कंपनी। ठीक है, तो वो कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन का उसमें जो मैनेजर्स काम कर रहे हैं वो मैनेजर्स इस तरीके से काम कर रहे हैं ताकि करते हैं कि वो देखते हैं कि उनका जो स्टाफ है या वर्कर्स है, ह्यूमन रिसोर्सेस है, उनका कैसे उनका स्ट्रेंथ को ज्यादा से ज्यादा यूटिलाइज किया जाए, और उनका जो अगर वीकनेस कुछ है तो उनको कैसे इररिलेवेंट किया जाए ताकि उनको ज्यादा तकलीफ ना हो। ठीक है, फिर उसके बाद आता है मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशन। मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशन बोलने से ऐसा नहीं है कि डॉक्टर जो ऑपरेशन करता है उसका ऑपरेशन समझ लेना, वो नहीं है। ठीक है, मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशन मतलब वो नहीं है कि ऑपरेशन वो कर रहा है डॉक्टर का, वो नहीं। मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशन वो चीज है बिजनेस में, जैसे बिजनेस में एक साइकिल चलता है ना, कि वो साइकिल अपना साइकिल चलाते हैं, छोटा में हम लोग चला रहे थे, वो साइकिल नहीं। ठीक है, अभी तो कोरोना वायरस है तो बोल भी रहे हैं कि हाँ साइकिल चलाइए, फिटनेस बढ़ेगा, ये वो, क्या वो टॉपिक अलग है। तो वो चीज नहीं है। वो साइकिल मतलब कि बिजनेस का साइकिल, जैसे रॉ मटेरियल को इनपुट करना, रॉ मटेरियल इनपुट किया, फिर उसको क्या चीज में कन्वर्ट करना? सेमी गुड्स में, सेमी फिनिश गुड्स में। ठीक है, मतलब कन्वर्टिंग द रॉ मटेरियल्स इनटू फिनिश गुड्स या सेमी गुड्स, सेमी फिनिश गुड्स, और सेमी फिनिश गुड्स से फिनिश गुड्स में लेके आना, उस चीज को बोलते हैं क्या? मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशन। अब मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशन का एक ये भी चीज है कि ये कोऑर्डिनेशन बनाता है, किसका? मैनेजमेंट ऑफ वर्क और मैनेजमेंट ऑफ पीपल का। किस तरीके से? यानी कि वो इस तरीके से कोऑर्डिनेशन बनाता है ना ऑपरेशन में, ताकि जो आदमी जैसा है उस हिसाब से उसको काम मिले।
अगर कोई आदमी जैसा स्टेटस में है, जैसा काम में है, उस कंपनी को वैसा काम देगा। यानी कि ये किसका काम है? मैनेजर का काम है कि वो आदमी को देना अकॉर्डिंग टू देयर जो भी वो कंपनी में जो आदमी काम कर रहा है, अकॉर्डिंग टू देयर एक्सपीरियंस, अकॉर्डिंग टू देयर क्वालिफिकेशन, वैसा वो काम देंगे। यानी कि ये चीज होता है मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशन। नेक्स्ट टॉपिक जो है, मैनेजमेंट इज अ कंटिन्यूअस प्रोसेस। कंटिन्यूअस बोलने से ही दिमाग में आना चाहिए कि वो चलता रहेगा, कभी खत्म नहीं होगा। इसीलिए बोला जाता है मैनेजमेंट क्या है? नेवर एंडिंग प्रोसेस। नेवर एंडिंग मतलब कि मैनेजर का ऐसा काम नहीं है कि एक बार काम कर लिया और हो गया, खत्म। नहीं, मैनेजमेंट क्या है? मैनेजर्स का काम क्या है? वो चलता रहेगा। जैसे फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट जो है उसमें क्या है? प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग। तो मैनेजर्स कभी क्या कर रहा है? कभी प्लानिंग करेगा, कभी ऑर्गेनाइजिंग करेगा, कभी डायरेक्टिंग कर रहा है, कभी कंट्रोलिंग कर रहा है, तो उसको वो चलता रहेगा। वो ऐसा नहीं है कि एक काम खत्म किया, एक हो गया, बस उसके बाद आराम से बैठ जाएगा। वो बैठने वाला काम नहीं है। वो धीरे धीरे मतलब कि वो हर एक काम करता रहेगा, कुछ ना कुछ वो करता रहेगा। तो इसीलिए बोला जाता है मैनेजमेंट इज अ कंटिन्यूअस प्रोसेस। मैनेजमेंट कभी खत्म नहीं होता है। दैट इज व्हाई इट्स कॉल्ड द मैनेजमेंट नेवर एंडिंग प्रोसेस। मैनेजमेंट इज अ ग्रुप एक्टिविटी। मैनेजमेंट इज अ ग्रुप एक्टिविटी। ये चीज होता है जिसमें मैनेजमेंट क्या है? ग्रुप एक्टिविटी है। जैसे क्रिकेट में, क्रिकेट खेलते हैं तो विराट कोहली अगर मैच जीत गया तो क्या क्या, क्या बोलता है? वो अकेले मैच जीता दिया? पूरा टीम मिलके जीता है ना, पूरा टीम मिलके जीता है, तो वो क्या है? ग्रुप एक्टिविटी है। वैसे ही मैनेजमेंट में क्या है? मैनेजमेंट में भी ग्रुप एक्टिविटी है। इसमें हर एक को आदमी अपना अपना काम कर रहा है अकॉर्डिंग टू देयर स्टेटस, अकॉर्डिंग टू देयर पोजीशन। जो भी एक बिजनेस में है, जो भी वो एक बिजनेस में एक उसको स्टेटस या पोजीशन मिला हुआ है, उस पोजीशन पे काम कर रहा है, लेकिन कर तो रहा है। अब वो सब काम को इकट्ठा करके वो मैनेजमेंट का गोल अचीव कर रहा है ना? तो इसीलिए उसको बोला जाता है मैनेजमेंट इज अ ग्रुप एक्टिविटी। ठीक है? इन्वॉल्वमेंट ऑफ ऑल एम्प्लॉइज, मतलब हर एक एम्प्लॉय का इन्वॉल्वमेंट उसमें होना जरूरी होता है। ठीक है? फिर उसके बाद नेक्स्ट आता है मैनेजमेंट इज अ डायनेमिक फंक्शंस। मैनेजमेंट डायनेमिक फंक्शंस वो फंक्शंस हो गया, मतलब कि मैनेजमेंट में कुछ भी चीज डायनेमिक मतलब क्या हो गया? चेंज अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन, अकॉर्डिंग टू द टाइम। अब देखो मैनेजमेंट क्या है ना, कोई भी आप बिजनेस अगर कोई कर रहा है, मैनेजर जब कर रहा है तो उसमें देखता है ना कि समय के हिसाब से कुछ चेंजेस हो रहा है, तो वो अपना डिसीजन पे रिगिड रहेगा तो वो नहीं हो पाएगा। मतलब फिक्स रहेगा, नहीं हमको ये करना है तो करना ही है, नो डाउट वो करना है, ठीक है, लेकिन समय के हिसाब से उसको चेंज भी होना है। अगर बिजनेस अगर चेंज नहीं होगा समय के हिसाब से तो ज्यादा दिन टिक नहीं पाएगा। जैसे आप एक एग्जांपल ले लो ना, जैसे रेडियो। पहले के जमाने में बिजनेस कोई जो रेडियो बना रहा था वो शिफ्ट हुआ ना किसी और चीज में, टेलीविजन आया तो टेलीविजन पे शिफ्ट हुआ, और जो रेडियो ही बनाते रह गए वो आज खत्म हो गए हैं, है ना? ये खत्म हो गए मतलब शहर से तो खत्म ही हो गए हैं, वो गांव में ये सब चल रहा है वो अलग बात है। ठीक है? तो ये समय के हिसाब से आपको चेंज होना पड़ेगा, क्योंकि समय ही बोलता है क्या, समय के हिसाब से टेस्ट एंड प्रेफरेंस जो पीपल्स का है वो भी चेंज हो रहा है, तो आपको भी उस हिसाब से चेंज होना पड़ेगा। अगर बिजनेस में सर्वाइव करना है, तो मार्केट में बने रहना है, तो मैनेजर्स को क्या करना होगा? डायनेमिक फंक्शंस अप्लाई करना ही होगा मैनेजमेंट में। ठीक है? एंड द लास्ट वन जो इसमें है वो क्या है? इंटेंजिबल। इंटेंजिबल वो चीज होता है मैनेजमेंट का जो मैनेजमेंट दिखाई तो नहीं देता है। मैनेजमेंट में बिजनेस में ये है तो वो दिखाई तो नहीं देगा, लेकिन कैन बी फेल्ट, मतलब महसूस किया जा सकता है। वो महसूस कैसे किया जाएगा कि मैनेजमेंट में हाँ ये हो रहा है नहीं हो रहा है, अकॉर्डिंग टू द परफॉर्मिंग द टास्क, मतलब कि वो टास्क कैसा परफॉर्म कर रहा है, समय पे काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ठीक है? सब कोई जिसको जो टास्क दिया गया वो सही समय पे काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, कोऑर्डिनेशन सबके बीच में, सब डिपार्टमेंट के बीच में है कि नहीं, वो चीज देखा जाता है। अगर वो सब चीज है तो यानी कि मैनेजमेंट परफेक्ट है। अगर मैनेजमेंट अगर परफेक्ट नहीं होगा तो उसके बीच में कोऑर्डिनेशन भी नहीं होगा। ये सब चीज होता है। ठीक है? होपफुली आपको समझ में आया हो। एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। मैनेजमेंट का 7 ये जो कैरेक्टरिस्टिक है वो क्या क्या है? मैनेजमेंट इज गोल ओरिएंटेड, वो हमेशा फोकस रहता है क्या चीज पे? अपना ऑब्जेक्टिव या गोल अचीव करने पे। फिर उसके बाद होता है मैनेजमेंट इज अ परवेसिव। मैनेजमेंट इज परवेसिव यानी कि अप्लाइड एवरीवेयर एट ऑल लेवल ऑफ द मैनेजमेंट, वेदर बिग और स्मॉल। ठीक है? वो चीज देखा जाता है। प्रॉफिट और नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन। फिर उसके बाद देखा जाता है मल्टीनेशनल। मैनेजमेंट इज मल्टी डायमेंशनल। मल्टी डायमेंशनल में 3 तरह का चीज होता है, मैनेजमेंट ऑफ वर्क, मैनेजमेंट ऑफ पीपल एंड मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशन। मैनेजमेंट ऑफ वर्क मतलब एक वो चीज देखा जाता है कि क्या चीज के लिए वो बिजनेस बना हुआ है और क्या वर्क वो कर रहा है। ठीक है?
बड़ा से बड़ा या छोटा से छोटा फॉर्म के लिए। फिर उसके बाद देखा जाता है मैनेजमेंट इज पीपल। पीपल मतलब ह्यूमन रिसोर्सेज। ह्यूमन रिसोर्सेज वो चीज हो गया कि मतलब ह्यूमन जो बहुत बड़ा एसेट्स है कंपनी का, वो उसमें ये देखा जाता है कि उनको वही टास्क दिया जाए, ये मैनेजर का काम होता है कि उसमें जो ह्यूमन रिसोर्सेज है उनको वो टास्क दिया जाए जिनके लिए वो काबिल है, मतलब एक्सपीरियंस है या फिर कैपेबल है देने के लिए। फिर उसके बाद मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशन, बिजनेस साइकिल चल रहा है। बिजनेस साइकिल जो बताया आपको, रॉ मटेरियल्स का, रॉ मटेरियल इनपुट करना, फिर उसको सेमी गुड्स में कन्वर्ट करना, फिर उसको फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करना, ठीक है। और एक और भी चीज ऑपरेशन में ये चीज होता है कि मैनेजमेंट ऑफ वर्क एंड मैनेजमेंट ऑफ पीपल, ये दोनों को कोऑर्डिनेशन में लाना, इस तरीका से यूज करना ताकि बेस्ट पीपल को बेस्ट वर्क मिल सके, ठीक है। फिर उसके बाद मैनेजमेंट इज अ कंटिन्यूअस प्रोसेस। कंटिन्यूअस प्रोसेस मतलब नेवर एंडिंग प्रोसेस, वो हमेशा चलता रहता है। मैनेजर या मैनेजमेंट हमेशा बिजी होता है क्या चीज में, कभी प्लानिंग में, कभी ऑर्गेनाइजिंग, कभी स्टाफिंग, कभी डायरेक्टिंग, कभी कंट्रोलिंग, ये सब चीज में फंक्शंस बिजी ही रहते हैं, वो कभी भी खत्म नहीं होता है वो चीज, काम उनका। मैनेजमेंट इज ग्रुप एक्टिविटी। मैनेजमेंट हमेशा ग्रुप एक्टिविटी है, मतलब कि मैनेजमेंट कोई एक सिंगल आदमी का काम नहीं है, उसमें बहुत सारे इन्वॉल्वमेंट होता है और हर काम इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। नेक्स्ट वन इज मैनेजमेंट इज डायनेमिक फंक्शंस। डायनेमिक फंक्शंस मतलब कि मैनेजमेंट जो है वह समय के हिसाब से अपना चेंज होना पड़ता है या होना ही पड़ेगा, ठीक है। यानी कि चेंज अकॉर्डिंग टू द टाइम, चेंज जो है वो अकॉर्डिंग टू द टाइम होना पड़ेगा, तब जाके ही बिजनेस सर्वाइव कर सकता है एक मार्केट में या कंपटीशन का मार्केट में। एंड द लास्ट वन इज दैट इंटेंजिबल मैनेजमेंट। इंटेंजिबल है, वो दिखाई नहीं देता है लेकिन कैन बी फेल्ट। दिखाई नहीं दे रहा है बट कैन बी फेल्ट। कैन बी फेल्ट मतलब कि वो महसूस किया जा सकता है, ठीक है। डन, यहां तक समझ में आया? ओके, सो होपफुली आपको समझ में आया हो। थैंक यू।